हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नंबर वन स्टडी। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 8 इंग्लिश चैप्टर 5 प्रिंसेस सितंबर का एक क्वेश्चन हमें पूछा है। प्रिंसेस सितंबर केप्ट हर विंडो ओपन डे एंड नाइट। अब ये लाइन हमारे लेसन में से है। सो प्रिंसेस सितंबर अपनी विंडो जो थी वो ओपन रखती थी दिन में भी और रात में भी। अब दो क्वेश्चन पूछे इस पर। हाउ डिड इट हेल्प द बर्ड? अब जबकि वो अपनी विंडो ओपन रख रही है, सो इससे बर्ड को क्या हेल्प मिलती है? एक और क्वेश्चन है, हाउ डिड इट हेल्प द प्रिंसेस हरसेल्फ? और प्रिंसेस को कैसे हेल्प होती है? सो फर्स्ट का आंसर करते पहले। प्रिंसेस सितंबर केप्ट हर विंडो ओपन डे एंड नाइट। दिस हेल्प द लिटिल बर्ड टू कम इनटू हर रूम एंड लिव व्हेनेवर ही वांटेड। सो जब प्रिंसेस सितंबर अपने कमरे का विंडो ओपन रखती है, सो इससे बर्ड को क्या हेल्प मिलती है कि बर्ड कभी भी उसके कमरे में आ सकता है और जब चाहे जा सकता है। अब एक और क्वेश्चन है कि प्रिंसेस सितंबर को क्या हेल्प मिलती है? सो इसका आंसर लिखेंगे, बाय कीपिंग द विंडो ओपन डे एंड नाइट इट प्रोवाइडेड द प्रिंसेस विद फ्रेश एंड नेचुरल लाइट। फ्रेश और नेचुरल लाइट मिलता है प्रिंसेस सितंबर को एंड दिस contributed to her beauty as she was exposed to the beautiful benefit of the nature। साथ में इस कंट्रीब्यूट टू हर ब्यूटी, उसकी ब्यूटी भी इसमें बढ़ जाती है क्योंकि नेचर को वो देख पाती है, नेचर का बेनिफिट वो ले पाती हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो गया। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू।